रघु का बारिश वाला रोमांस। बारिश में दिखा रोमांटिक डांस, लेकिन वक्त के साथ प्यार नफरत में बदल गया। आज मेरा आईपीएस बनने का सपना पूरा हुआ। रघु, मुझे तुमसे कहना है कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ। ये मेरा नहीं है सब। चल, नहीं, सब मेरा नहीं है। रघु धनक का ये बारिश वाला रोमांस तो बनता ही है। आखिर धनक इतनी बड़ी जंग जो जीत कर घर लौटी है, इसीलिए धनक रघु एक दूसरे को देखकर इमोशनल हो गए और इनके प्रेम मिलन को देखकर मेघराज भी खुशी से बरस पड़े। मेरा आई थिंक पुराना जो इतना अच्छा रिकॉर्ड रहा है, इतनी जद्दोजहद करके जो बच्चों को बचाया, बबलू भाई को पकड़वाया, वो सारी मेरा जो रिकॉर्ड है वो मेरे यहाँ पर काम आया है। समवेयर जो मेरे सुपरवाइजर्स हैं, जो मेरे ऑफिसर्स हैं, दे ट्रस्ट कि धनक जितनी शिद्दत के साथ टास्क परफॉर्म करती आई है, मिशंस परफॉर्म करती आई है, उसको एक चांस तो बनता है। तो समवेयर मेरा रिकॉर्ड मेरे लिए बहुत हेल्पफुल रहा। और फिर रघु का दिया हुआ इतना अच्छा आइडिया कि रिटन एग्ज़ाम्स आप बोरिंग यार, वो तो आउटडेटेड हो चुके हैं, ओरल होने चाहिए एग्ज़ाम, फटाफट बोलो, रिकॉर्ड करो, ख़त्म। तो वही चीज़, वही आइडिया धनक ने अपने ऑफिसर को दिया कि आप मेरा, इफ़ यू डोंट ट्रस्ट मी, आप मेरा ओरल एग्ज़ाम ले लो एंड आई विल बी रेडी फॉर दैट, आई एम रेडी फॉर दैट। और वो मान के अब मैं एग्ज़ाम्स दूँगी और मैं पास हो जाऊँगी। ओके, तो रघु हर जगह आपका साथ देते हैं, चाहे कोई भी जगह हो, कोई भी सिचुएशन हो। यहाँ पर भी उन्हीं का आइडिया काम आ गया है धनक को सेव करने में, एक्चुअली इतने बड़े ब्लेम से। हाँ, लाइक भला ही मस्ती मजाक में ही सही, बट रघु कभी कभी इतने अच्छे आइडियाज़ देते थे। लाइक लास्ट टाइम मुझे याद है, जब मैं मेरे पास मेरे सर्टिफिकेट्स नहीं थे और मुझे इन्हीं अपने ऑफिसर को कन्विंस करना था कि आप मुझे ट्रेनिंग करने दो, तभी रघु ने एक ऐसे ही हवा में उड़ता हुआ आइडिया बोला और वो मुझे, आई वाज लाइक ओके वी कैन डू दैट। एंड कल भी मेरे साथ आज भी यही हुआ कि उन्होंने हवा में उड़ते हुए एक मजाक किया और मैं उसको आइडिया लेकर मैंने कहा हाँ, ये तो कर ही सकती हूँ मैं। तो समवेयर ऑब्वियसली रघु इज़ बिकमिंग धनक स्ट्रेंथ, वो स्ट्रेंथ बनते जा रहे हैं धनक की। और जिस तरीके से वो धनक को हर मोमेंट पे, हर मिशन पे, हर कदम पे सपोर्ट कर रहे हैं, आई थिंक ही इज सेटिंग द बेस्ट एग्जांपल ऑफ अ हस्बैंड। और धनक इज़ वेरी थैंकफुल। साथ ही साथ इमोशनल मोमेंट भी है रघु के लिए। जैसे ही आप बाहर आएंगी, दूसरे सीन की बात कर रहा हूँ, तो थोड़े से इमोशनल हो जाएंगे रघु। हाँ, ऑब्वियसली रघु से ज़्यादा इस वक्त धनक बहुत इमोशनल है, क्योंकि अगर वो अगर उसके दिमाग में ये आइडिया नहीं आता तो शायद वो गिव अप कर चुकी थी कि हाँ, अब मैं कभी एग्ज़ाम्स नहीं दे पाऊँगी, मैं आईपीएस का सपना टूट गया मेरा। बट उनका आइडिया मुझे क्लिक कर गया। और तो धनक जो उसके मन में जो प्यार शायद दबा हुआ था, आज शी विल रियलाइज़ कि हाँ, ही इज़ द मैन ऑफ अ लाइफ, जिसको वो बहुत प्यार करती है। और जो ना उसको इतना तो समझ में आ गया है कि रघु के बिना उसकी लाइफ इनकम्प्लीट है। और वही इमोशंस लेके वो आज रघु को लाइक समवेयर बहुत दिल से थैंक यू बोलेगी। और अब रियलाइजेशन का मोमेंट है, ऑब्वियसली बहुत इमोशनल मोमेंट है, वो रियलाइज़ करने वाली है कि हाँ, वो रघु से प्यार है। इसी इमोशनल मोमेंट में शायद आसमान भी रो रहा है आज। हाँ, हमारे मिलन पे काइंड ऑफ मिलन पे आसमान पे खुशी के आंसू बरसाने वाला है, टिप टिप बरसा पानी होने वाला है। और आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टुवर्ड्स दैट मोमेंट। या थैंक यू। परीक्षा में नकल के आरोप में फंसी धनक ने बहुत ही समझदारी से सबके सामने न सिर्फ अपनी बेगुनाही साबित की, बल्कि एग्जाम भी बहुत अच्छे से दिया। वैसे हम आपको बता दें कि धनक की मेहनत रंग लाएगी और उसके आईपीएस ऑफिसर बनने का सपना भी पूरा हो जाएगा। लेकिन वक्त के साथ धनक और रघु का प्यार फर्ज की कुर्बानी चढ़ जाएगा और इनका प्यार धीरे धीरे बदल जाएगा नफरत में। खैर, इसमें अभी थोड़ा वक्त है। फिलहाल तो आप लोग इन दोनों का ये बारिश वाला रोमांस एंजॉय कीजिए, क्योंकि इनकी लव स्टोरी को हिट स्टोरी बनने में अब कुछ ही वक्त रह गया है। मुंबई से प्रियांशु झा के साथ आज तक ब्यूरो।